एक बार ट्रेन में हमें बहुत ज़ोर से बाथरूम लगी। हम लेटरिन की तरफ गए। हमने देखो कि एक आदमी लेटरिन में लेटो। हमने भाई साहब हमें बहुत ज़ोर से बाथरूम लग रही, एक साइड हो जाओ। तो भाई साहब बोले ये सीट हमारी है। हमने भाई साहब सीट तो आप ही की है, लेकिन हमें बाथरूम लग रही। बोले कहा सीट ही पे करो का। हमने भाई साहब आप लेटरिन में लेटे हो। भाई साहब बोले हाँ चूतिया समझ रहे का, हम इतनी भी ज़्यादा नहीं पिए कि हमें लेटरिन को सीट को पता ना पड़े।